हाय गाइस, आज मैं बनाने जा रही हूँ केक। इसके लिए मैंने एक बड़ी कटोरी में सूजी लिया है, आधा कटोरी के लगभग में चीनी, और छोटा कटोरी के लगभग में 1 कटोरी दही भी लिया है। उसको मैंने फेंट लिया है दही को। और ये मेरा गाजर और बीट है जिसको मैंने चॉप किया है। ये टूटी फूटी नहीं है, गाजर और बीट है जिसको मैंने कट कर दिया। इससे मैं बनाने जा रही हूँ केक। सबसे पहले मैं सूजी को चाल लेती हूँ। गाइस, ये देख सकते हो आप, सूजी, दही, चीनी और गाजर बीट को जो मैंने चॉप किया था उससे मैं एक घोल तैयार कर रही हूँ। अब मैं इसको करीब 10 मिनट के लिए रेस्ट करने दूँगी ताकि सूजी जो है अच्छे से फूल जाए। उसके बाद मैं इसका केक बनाऊँगी। गाइस, इसमें मैं थोड़ा सा किशमिश को ऐड कर रही हूँ। ये आप देख सकते हो 10 मिनट हो चुका है और ये सूजी भी फूल गई है। चलिए अब केक बनाना शुरू करते हैं। गाइस, इसमें मैं एक इनो का पैकेट मिला रही हूँ इस केक में। अब इसको ज़्यादा फेंटेंगे नहीं, 1-2 बार फेंट करके बस इसको पकाने के लिए रेडी करें। जी देख सकते हो आप, मेरा केक कितना अच्छा बन रहा है। इसको मैं टोपिया में बनाई हूँ। गाइस, ये देख सकते हो कि मेरा केक कितना अच्छा बना है। मेरे बेटे को किशमिश बहुत पसंद है तो वो बोल रहा था मम्मा इसके ऊपर में थोड़ा किशमिश डाल दो, तो मैंने केक किशमिश डाल दिया है। तो किशमिश वाला केक है। गाइस, ये देख सकते हो ये केक कितना अच्छा बना है। अब मैं इसको निकाल के दिखाती हूँ। पृथ्वी, कैसा है? वो जो भी यम्मी है। जी मैं आपको इसको काट के भी दिखाती हूँ ये कितना ज़्यादा सॉफ्ट बना है। मैं मेरा बेटा बोल रहा है मैं काटूंगी। अच्छा से काटो।